एक समय की बात है, एक घने जंगल में मंगल नाम का एक न्यायप्रिय और शक्तिशाली शेर राजा रहता था। मंगल सिर्फ ताकतवर ही नहीं था, वो अपनी निष्पक्षता और अपनी प्रजा की रक्षा के प्रति समर्पण के लिए जाना जाता था। सभी जानवर उसका सम्मान करते थे और उसके राज्य में शांति से रहते थे। लेकिन खतरा राका नाम के बाघ के रूप में मंडरा रहा था। क्रूर और धूर्त राका अपनी लकड़बग्घा सेना की मदद से जंगल पर कब्जा करना चाहता था। वे कमजोर जानवरों को डराते थे, भय और अराजकता फैलाते थे। मंगल ने राका को समझाने की कई कोशिशें की, लेकिन कुछ भी काम नहीं आया। एक दिन राका और उसकी सेना ने जंगल पर हमला कर दिया। मंगल ने बहादुरी से लड़ाई लड़ी, लेकिन संख्या में कम था। अपनी प्रजा को बचाने के लिए मंगल ने अपना बलिदान दे दिया। अपनी अंतिम सांस के साथ उसने अपने बेटे प्रताप को जंगल की रक्षा और न्याय बनाए रखने की जिम्मेदारी सौंपी। प्रताप युवा था, लेकिन उसकी बुद्धि और बहादुरी बेजोड़ थी। सीधे टकराव के बजाय उसने अपने दुश्मनों को मात देने के लिए एक चतुर रणनीति चुनी। ये जानते हुए कि लकड़बग्घे लालची और कायर होते हैं, प्रताप ने एक योजना बनाई। उसने जंगल के चारों ओर जहरीला मांस रखा। लालच से आकर्षित होकर लकड़बग्घों ने मांस खा लिया और एक एक करके गिरने लगे। बचे हुए डर के मारे भाग गए। अब केवल राका बचा था। प्रताप को कम आंकते हुए राका ने हमला किया, लेकिन प्रताप ताकत और बुद्धि दोनों से लड़ा। उसने राका की कमजोरियों, उसकी गति और क्रोध का फायदा उठाया। राका को जंगल के दलदली हिस्से में ले जाकर प्रताप ने उसे तब तक उकसाया जब तक कि क्रोध से अंधा होकर राका दलदल में न फंस गया। जितना उसने संघर्ष किया, उतना ही वह डूबता गया, जब तक कि वह खत्म न हो गया। जंगल आखिरकार राका के आतंक से मुक्त हो गया। सभी जानवरों ने खुशी मनाई और प्रताप को अपना नया राजा घोषित किया। अपने पिता की तरह प्रताप ने न्याय और शांति से शासन किया, जंगल में फिर से समृद्धि लाई। तो कहानी की सीख क्या है? अक्सर दिमाग ताकत पर भारी पड़ता है। एक सच्चा राजा अपनी प्रजा की रक्षा करता है, उन्हें डराता नहीं। लालच और अहंकार का अंत बुरा होता है, और बहादुरी सिर्फ बाहुबल के बारे में नहीं है, बल्कि दिमाग के बारे में भी है। आज मेरे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। अधिक मनोरंजक कहानियों के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। अगली बार तक बुद्धिमान और बहादुर बने रहें।